इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अज़र एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो इसमें आपको आवाज़ नहीं आ रही है। सामने वाला जो भी आपको कॉल करता है, जो भी मतलब वीडियो चैट करता है आपसे, उसकी आवाज़ आपको नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहला तरीका देखिए, यहाँ पर वॉल्यूम बटन पे क्लिक करके, यहाँ पर इस पे क्लिक करके एक बार चेक कर लें मीडिया बिल्कुल लो तो नहीं है, बस आप इसे मेक श्योर कर लें। ठीक है, इसे आप मीडिया को फुल कर लें, थोड़ा तो रहना चाहिए। ठीक है, अब अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, अभी भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो यहाँ पर ये दूसरा तरीका ट्राई करें। सबसे पहले आप किसी भी ब्राउज़र लाइक क्रोम ब्राउज़र में चले जाएं। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है, देखिए ध्यान से, अज़र ऐप अप टू डाउन, इस तरीके से आप सर्च कर लें। अब आपको अप टू डाउन की वेबसाइट पे अज़र दिख जाएगा, ओपन कर लें। यहाँ पर आपको लेटेस्ट और ओल्डर वर्जन दोनों दिख जाएंगे। यहाँ पर ध्यान से सुनिए, ज़्यादातर आप एप्लीकेशन प्ले स्टोर से इंस्टॉल करते हैं और उसमें लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं, जिनकी वजह से उनमें कभी कभी बग आ जाते हैं और एप्लीकेशन में आवाज़ नहीं आती है। तो आपको करना क्या है, कोई भी ओल्ड वर्जन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप बहुत सारे पुराने वर्जन आपको नज़र आ जाएंगे, तो किसी एक पर क्लिक कर ले, लाइक ये वाला। एंड अब आप यहाँ पर इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आपके फ़ोन में जो ऑलरेडी इंस्टॉल है उसे अनइंस्टॉल करें, उसके बाद ही आपको इसे इंस्टॉल करना है। एंड आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखिए, अगर आपने ये सब कर लिया है, प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है, तो यहाँ पर ये तरीका ज़रूर ट्राई करें। अज़र पर लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो के ऑप्शन पे जाएं। ठीक है, एंड इसके बाद यहाँ पर आप स्टोरेज के ऑप्शन पे आएँ, क्लियर कैच क्लियर डेटा यहाँ पर कर दें। ठीक है, अब आप ओपन करके देख सकते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपने सब कर लिया है, प्रॉब्लम अभी भी आपको आ रही है, तो यहाँ पर ये लास्ट तरीका देखिए, मैंने जितने भी तरीके बताएं ये सारे लिंक्ड होते हैं साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम में। तो किसी एक में भी प्रॉब्लम आ रही होगी तो आप कोई भी एक तरीका कर लेंगे तो चांसेस है कि आपकी साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो लास्ट तरीका हम देखते हैं। सेटिंग में चले जाते हैं फ़ोन की, यहाँ पर सर्च करते हैं रीसेट। डरना नहीं है, कोई भी फ़ोन का डेटा डिलीट नहीं कराने वाला हूँ। तो रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें और यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक कर लें। यहाँ से क्लिक कर लें, यहाँ से होगा क्या कि जो भी आपकी गलत सेटिंग्स होगी वो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी, चाहे वो साउंड से रिलेटेड हो या फिर कोई दूसरी, और इससे प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है। देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में बताइए, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूँगा।